अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। दोस्तों ये चेक करें, ये चूज़ा इसका लकवा फालज हुआ है और इतना शदीद हुआ है कि इसकी गर्दन मुकम्मल तौर पे मुड़ चुकी है। अभी चेक करें, ये खाना पीना भी अभी नहीं कर सकता क्योंकि गर्दन इसकी बिल्कुल ऊपर हो चुकी है, मुड़ चुकी है ना। इसको हम हाथ से खाना पीना खिलाएंगे, नरम ग़िज़ा, इसको हाथ से इसका पोटा भर दिया करेंगे और इसके हाथ ट्रीटमेंट जो करेंगे मेडिसन की, वो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो आप एंड तक देखिएगा, तो आपको कभी भी ये मसला हो जाए तो आप ये बआसानी ये काम खुद कर सकते हैं। तो जो भाई मेरे चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल घंटी को दबा दें। जब मैं नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करिएगा, कभी किसी भाई के साथ ये मसला हो तो ख़ुद घर में ये ट्रीटमेंट कर सके। ठीक है, मेरे चैनल पर जाकर आप विज़िट भी करिएगा, वहाँ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। ये चेक करें, ये वीट वालों का मेरे पास ये इंजेक्शन है, आप इसके स्क्रीनशॉट ले लें, ये सेव कर लें। कभी ये इसका ये प्राइस है तकरीबन ये 650-700 रुपये इसकी प्राइस है। ठीक है, ये हम इसको इंजेक्शन लगाएंगे 2 पॉइंट आपने डेली इसको इंजेक्शन लगाना है। ये चेक कर रहे हैं, यहाँ मैं निशान लगा, ये इंसुलिन वालों का इंजेक्शन है, ये शुगर का होता है। ये आपके पास होना चाहिए, इसमें 2 पॉइंट निकाल के आप डेली इसको लगाएं। ये अभी 5-7 दिन के बाद मैं डेली लगाता रहा हूँ। अभी ये 5-6 दिन के बाद ये चेक करें, इसकी गर्दन काफ़ी हद तक सीधी हो चुकी है। तो इसको जो है ना, जब ये गर्दन मुड़ चुकी थी, ये खाना पीना नहीं कर सकता था, इसका पोटा हम दिन में 2-3 बार जो है ना, सुबह दोपहर शाम इसका पोटा हम भर देते थे। तो ये माशाल्लाह चेक करें, है भी हेल्दी है, एक्टिव है माशाल्लाह। और इसको इंजेक्शन भी हम डेली लगाते रहे हैं। तो 20 दिन के बाद की वीडियो मैंने इसी वीडियो में ऐड कर दी है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। आप चेक करिएगा कि 20 दिन के बाद ये किस तरह हो गया है। तो सेम भाइयों ने यही तरीका करना है जो मैंने आपको बताया है। तो इंशाल्लाह आपका कभी भी कोई मसला हो तो इंशाल्लाह मसला ये हल हो जाएगा। ये अभी चेक करें, ये अभी 20 दिन के बाद चेक करें, ये मुकम्मल माशाल्लाह बिल्कुल फिट हो चुका है। तो ये सेम आपने यही करना है। कभी भी आपका एक्सपेंसिव कोई भी परिंदा हो तो उसको आपने पहले तो उसकी खुराक जो है ना उसके पोटे में जानी चाहिए, क्योंकि उसके पेट में कुछ ना कुछ होना चाहिए। ये चेक करें माशाल्लाह कितना हेल्दी और एक्टिव है। हम वो इंजेक्शन इसको डेली लगाते रहे हैं। ठीक है, 2 पॉइंट, और इसको पोटा भर के इसको फीड करवाते रहे हैं। कोई नरम ग़िज़ा, कोई रोटी डाल दे, कोई रस से नरम करके इसको ग़िज़ा के तौर पे डाल दे। तो चलें, यही तक थी वीडियो अच्छी लगे तो भाइयों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके जाइएगा और ये वीडियो और भाइयों के साथ भी शेयर करिएगा। कभी भी किसी का परिंदों को मसला हो जाता है तो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। और मेरे चैनल पे जाके आप विज़िट भी करिएगा, वहाँ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। परिंदों के हवाले से, इनकी ब्रीड, इनकी बीमारियों से हवाले से काफ़ी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको मेरे चैनल से मिलेंगी। तो अपने और अपने परिंदों का ख्याल करिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।